अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं, उम्मीद है खैरियत से होंगे। व्यूवर्स, आज हम आपको बनाना सिखाएंगे चावल और दूध की खीर। ये खीर कैसे बनती है, बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स के ऊपर ये खीर कैसे बनाई जाती है, आप उस जैसा टेस्ट घर में क्यों नहीं ला पाते, उनके पास कौन कौन से सीक्रेट्स हैं, एक एक स्टेप आपसे शेयर करूंगा। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर भी कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। व्यूअर्स, मज़ेदार सी खीर बनाने के लिए सबसे पहले हम चूल्हे के ऊपर एक पैन रखेंगे और पैन के अंदर तकरीबन 1 लीटर के करीब पानी डाल लेंगे। ठीक है, पानी डालने के बाद इसमें बॉयल आने का वेट करेंगे। जैसे ही पानी में बॉयल आएगा हम इसके अंदर 1 कप चावल डाल देंगे। ये 1 कप चावल मैंने 1 घंटा पहले पानी के अंदर, कम से कम 1 घंटा पहले पानी के अंदर डिप करके रख दिए थे। ठीक है, और इसको अच्छे से वॉश करके इसके अंदर से पानी निकाल देंगे और ये 1 कप चावल हम इस पैन के अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे तरीके से बॉयल कर लेंगे। जब कंप्लीटली बॉयल हो जाए चावल तो फिर आपने इस पैन को चूल्हे से उतार लेना है और एक नया पैन चूल्हे के ऊपर रख देंगे। इस नए पैन के अंदर हम 2.5 किलो दूध डालकर उसे बॉयल करेंगे। दूध आप गाय का भी ले सकते हैं, भैंस का भी ले सकते हैं या ऊँटनी का भी ले सकते हैं। मैं यहाँ गाय का दूध ले रहा हूँ। ठीक है, इस दूध को हम बॉयल करेंगे। जब तक कि दूध बॉयल होता है उस वक़्त तक हम एक ग्राइंडर या मिक्सचर के अंदर बॉयल्ड चावल, 4 अदद रस और 1 कप दूध डालकर इनका बेहतरीन सा पेस्ट तैयार कर लेंगे। दूध में बॉयल आना स्टार्ट हो जाए तो ये जो मिक्सचर आपने बनाया था ग्राइंडर के अंदर, इस मिक्सचर को आपने इस दूध के अंदर डाल देना है और डालते वक्त आपने इस बात का ख्याल रखना है कि जब ये आप पेस्ट डालें चम्मच साथ लाजमी हिलाना है। ठीक है, अब यहाँ पे आप हैं और चम्मच है, चम्मच को कॉन्टीन्यूसली हिलाते रहें, पेस्ट डालते वक्त भी और पेस्ट डालने के बाद भी, जब तक आपने इसको गाढ़ा करना है दूध को। ठीक है, चम्मच नहीं आपने छोड़ना, क्योंकि अगर आप चम्मच नहीं हिलाएंगे तो इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी और गुठलियाँ बन जाएंगी तो खीर का टेस्ट नहीं आएगा, खीर का मज़ा ही नहीं आएगा, खीर आपकी ख़राब हो जाएगी। पकते हुए जब आपका दूध आधा रह जाए तो आपने इसके अंदर तकरीबन 1.5 कप चीनी शामिल कर देनी है। ठीक है, ये वही वाला कप है जिस कप से आपने चावल की मेजरमेंट की थी। 1.5 कप चीनी डालनी है और साथ में अगर आप डालना चाहते हैं तो 3 से 4 सब्ज़ इलायची डाल दीजिएगा खुशबू और टेस्ट के लिए। ठीक है, अब आपने कॉन्टीन्यूसली चम्मच को हिलाते रहना है और दूध को, खीर को पकाते रहना है। ये आपने उस वक्त तक पकाना है जब तक कि आपको रिक्वायर्ड थिकनेस नहीं मिल जाती, दूध गाढ़ा नहीं हो जाता। ठीक है, जब दूध गाढ़ा हो जाए, आपको रिक्वायर्ड थिकनेस मिल जाए तो आपने इस खीर को चूल्हे से उतार लेना है और उतार कर ठंडा करना है और ठंडा करने के बाद इसे डिश आउट कर लेना है। व्यूवर्स, मैंने ओवरनाइट के लिए इस खीर को फ्रिज में रख दिया था। अब ये खीर बेहतरीन किस्म की ठंडी हो चुकी है और बेहतरीन किस्म का टेक्सचर ले आई है। इसकी गार्निशिंग के लिए मैं लंबाई में बारीक कटे हुए बादाम डालूँगा। उसके बाद कुछ बादाम मेरे पास साबित थे, इन साबित बादाम को मैं एक तरतीब से रख दूँगा। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप जिस तरह से मर्ज़ी इसकी गार्निशिंग कर लें। आप इसके लिए पिस्ता इस्तेमाल कर सकते हैं, अखरोट, काजू इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास यहाँ पे इसके बाद ड्राई फ्रूट पाउडर है, मैं थोड़ा सा वो इसके ऊपर स्प्रिंकल कर दूँगा, इससे इसका टेस्ट मज़ीद बेहतर हो जाएगा। व्यूअर्स, हमारी खीर सर्विंग के लिए तैयार है। अभी मैं आपको इसकी थिकनेस चेक करवाता हूँ और साथ में इसको टेस्ट भी करते हैं। आप इसकी थिकनेस चेक करें, क्या ज़बरदस्त थिकनेस आई है, चेक करें, बेहतरीन, ज़बरदस्त, कमाल हो गया। व्यूअर्स, जब आप इसको टेस्ट करेंगे, देखिए मैं इसको टेस्ट करता हूँ, ज़रा आपको इसका टेस्ट चेक करवाता हूँ। व्यूअर्स, मैं कहता हूँ ऐसा ज़बरदस्त टेस्ट है इसका कि आप एक दफ़ा घर में बनाएं, बनाकर इसको चेक करें और टेस्ट करने के बाद मुझे कमेंट करें। व्यूअर्स, 5 वक्त नमाज अदा करते रहिएगा। मुझे शेफ़ ज़ुबैर को अलीज़ किचन से दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमें दुआओं में याद रखिएगा।